मॉर्निंग दोस्तों, सबको राधे राधे। दोस्तों देखिए, आज मैं अपने गार्डन में से देखिए क्या तोड़ रहा हूँ ठाकुर जी को भोग के लिए। हमारे गार्डन में ढेर सारे देखिए नेनुआ हो रखा है, भिंडी हो रखी है। तो आज ठाकुर जी को भोग लगेगा नेनुआ की सब्जी और रोटी। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे गार्डन में कितना सारा नेनुआ लगा रखा है, ढेर सारा नेनुआ लगा रखा है। और अभी हम एक एक करके सारे नेनुआ को हम लोग तोड़ लेंगे। और ये देखिए, तो हमने सारे नेनुआ तोड़ के यहाँ रख लिया है दोस्तों। और हमारे गार्डन से क्या क्या निकला, ये देखिए, हरी धनिया है, भिंडी है, चौराई है और ये नेनुआ निकला है। तो दोस्तों, ठाकुर जी को भोग में नेनुआ की सब्ज़ी लगेगी और रोटी। मेरी वीडियो कैसी लगती, प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।